इमाम क़बा को कुरान नहीं पढ़ना आता इबन तैमिया ज़िंदा होते तो मैं उनके ऊपर पर्चा करवा देता बबों ने तो दीन का बेड़ा गर्ग कर दिया और सिबा तो शाही कोई नहीं और नबी तो शाही कोई नहीं इस तरह की बोंगियाँ मारने वाला शख्स जब उसके सामने एक एंकर पर्सन जाता है और एक आलम दीन उसकी अकेडमी के सामने जाता है तो वो आगे से बाहर ही नहीं निकलता और तीन चार घंटे वहाँ खड़े हो हो के और पुलिस भी जो है ना वो पहले से बुलवाई हुई होती है और फिर ये कहा जाता है वो लोग बार बार कहते हैं कि हम मुबासा और मुनाजरा करना चाहते हैं और ये बंदा आगे से कहता है कि भाई मैंने मुबास नहीं करना अच्छा ये लोगों के लिए कहने में ये सिर्फ एक लफ्ज़ है लेकिन हम बड़ी देर से ये बात कह रहे हैं और उल्मा किराम और मेरे जैसे तलबिल इस बात को बार बार दोहरा रहे हैं कि मिर्जा साहब का असल मसला इल्मी नहीं है अगर वाक़ता उनका मसला इल्मी हो तहकी हो दलाइल का तबादला हो आपस में जो है ना वो एक दूसरे के दलाल को जांचना हो अपने दलाइल बयान करने हो, तो ये मसला इसको हल करने का ये तरीका नहीं है मिर्जा साहब का जो मसला है वो इल्मी नहीं है तो फिर क्या है मिर्जा साहब की जो इब्ता है ना वो किसी मुनाजरे से नहीं हो रही उन्होंने कोई मारकुलारा किताब नहीं लिखी उनके किसी मस्जिद में कोई खुतबात जुमा जो है ना उससे नहीं हुए या उन्होंने किसी फिरका परस्त मौलवी के सामने जाके तो उसकी बोलती बंद नहीं की कि उसके बाद उनकी बल्ले बल्ले हो गई मिर्जा साहब की इब्तदा यहाँ से होती है कि सोशल मीडिया के एक प्लेटफॉर्म यूट्यूब जिसको हम कहते हैं इन्होंने उसको तब इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है कि जब हमारा मजहबी तबका जो है ना आम तौर पे उस जगह पे मौजूद ही नहीं था तो आप इसको मजहबी तबके की खूबी कहें या खामी कहें लेकिन बाहर सूरत जिस वक़्त हमारे अमूमाए कराम जो है ना उनकी इस तरफ तोज्ह नहीं थी तो मिर्जा साहब उस जगह पे आए हैं उनके मुंह में जो आया उन्होंने बोला है और कैमरे के सामने बैठ के उन्होंने रिकॉर्ड करवाया है और शुरू शुरू में तो मिर्जा साहब अकेले ही बैठे होते थे और ये सब पता है कि ये अकेले ही कैमरा खोलते हैं बैठते हैं अपना जो उनके मुँह में आता है कहते हैं उसके बाद उसको बार बार सुनते हैं उसमें जो है ना उसकी एडिटिंग करते हैं कटिंग करते हैं सारा कुछ करके फिर सोशल मीडिया पे वो फेंक देते हैं और इसमें कोई शुबा नहीं है कि मिर्ज़ा साहब जो है ना वो उनके पास तलाक़त लिसानी मौजूद है ज़ुबान के वो बड़े माहिर हैं चर्ब लिसान हैं और उनकी जो गुफ्तगू है उन्होंने ऐसे लोग जिनका इल्म के साथ कोई ताल्लुक नहीं था जिनको कुरान का तर्जुमा भी पढ़ना नहीं आता था जिनको अदीस का भी कोई पता नहीं था जिनका उलमा के साथ भी कोई लिंक नहीं था तो उन्होंने इन लोगों को मुतासर करके अपने पीछे लगा लिया हुआ अच्छा अब ये सारे का सारा जो सिलसिला था ना ये एक प्रॉपिक था यानी आप देखें ना कि एक ऐसा बंदा जिसका जहन बिल्कुल खाली आप उसके जहन में जो मर्जी पर दे जो बंदा पहले उसको अपने पीछे लगा लेगा वो उसके पीछे ही है ये मिर्जा साहब के जो लोग हैं ना वो समझते हैं कि हम शायद कोई बड़े तहकीकी आदमी हैं तो तहकीकी वाला कोई चक्कर नहीं है इस तरह के लोग बराह रास्त इन इन, लोगों इन लोगों के साथ जो भी बैठा हुआ ना उनको पता है कि इनके जहन में वही बात है जो मिर्जा साहब ने डाल दी यही वजह है कि सारी की सारी चीजें मिर्जा साहब को तो खुद अरबी भी नहीं ना आती इनको तो दीन के बुनियादी मसाइल का भी नहीं पता था बिलखसूस जब इन्होंने अपना सिलसिला शुरू किया था तो उस वक़्त से इन्होंने ये कहना शुरू हुआ है कि दुनिया में पहली दफा मैंने ये किया प्लान अर्थ पर पहली दफा मैंने ये किया मैंने ये हालांकि ये सारी की सारी चीजें उल कर पहले कर चुके हुए यानी मिर्जा साहब ने कोई भी ऐसी नई तहकीक पेश नहीं की जो आज तक कराम पेश नहीं कर सके तो लेकिन ये है कि उनके चुके जो फॉलोअर थे उनको जो सुनने वाले थे जाहिर उनको क्या पता है कि किलामाय कराम ने पहले क्या किया था लिहाजा वो उनके पीछे लगना शुरू हो गए अच्छा मसला ये है कि मिर्जा साहब ने जब अपनी मर्जी के सवाल लेके मर्जी के जवाब लेके मर्जी की चीजें लेके उनको अपने अंदाज से जो है न वो पेश करना शुरू कर दिया है तो उलमा के लिए बाहर सूरत वो एक चैलेंज बन गया था कि देखे जी मिर्जा जेलमी साहब जो है ना वो तो कुरान की आयत पढ़ रहे हैं वो तो हदीस पढ़ रहे हैं वो तो ये कर रहे हैं वो तो ये कर रहे हैं अच्छा अब मसला अगर वाक़ता इलमी होता ना और कुरान करीम की आयात की तफसर व तशरी का ही मसला होता अहादीस का ही मसला होता तो मिर्जा जेलमी साहब को ये चाहिए था कि जब इनको फेम मिलना शुरू हुई और उनमा को जो है ना वो उनकी गलतियों को पॉइंट आउट करना शुरू किया और कहा जी आप हमारे सामने बैठ जाए तो मिर्जा साहब को बैठना चाहिए था लेकिन मिर्जा साहब नहीं बैठे उसकी वजह क्या उनको मिर्जा साहब को भी इस बात का पता था मेरा चूँकि मसला जो है वो इल्मी मसला नहीं है मेरे अंदर वो वाली सलाहियत नहीं है यानी कहने को तो मैं हर एक कोई दावा कर देता हूँ ना कि मैं फलाने पर इब तामिया परचा करा देता हूँ और मुहदसिन को तो उनके तो ख़तरे पहले चक होने चाहिए थी और सिबा कराम के साथ तो ये होना चाहिए और अगर हम फला दौर में होते तो हम फला से की जुमात के खिलाफ तलवार उठा लेते ये सारी की सारी बढ़के थी खाली इनका यानी इल्म के साथ कोई ताल्लुक नहीं था लिहाजा मिर्जा साहब मुसलसल इस बात से कतराते रहे मैं इस बात को इस यानी इस तरफ लेके आना चाहता हूँ कि कोई बंदा ये ना कहे जी आपने मिर्ज़ा साहब का इल्मी जवाब नहीं दिया देखिए यानी जो मशहूर शख्सियात हैं हमारी अहले सुन्नत की उनमें यानी हाफिज या नूरपुरी साहब थे इसी तरह मौलाना ती कुरमान अलवी साहब थे डॉक्टर हाफिज मोहम्मद जुबैर साहब थे इसी तरह हमारे एक साथी थे अगरचे वो आलम दिन नहीं हैं सैफुल्ला मोहम्मदी साहब उन्होंने भी इनको इनके अंदाज में जवाब दिया इसी तरह एक और दूसरे मकतबे फ़िक्र के देवबंदी आलम दीन थे मुफ्ती तारिक मसूद साहब उनका भी इनके साथ जो रहा तो यानी अगर मसाइल मसायलि होते ना इनको चाहिए था कि यार इनके साथ बैठ के ना मसाइल को हल कर लेते समझ लेते समझा लेते लेकिन इनका मसला इलमी नहीं था अच्छा उन्होंने जूही जो जो जितनी दफ़ा भी उन्होंने कोशिश की है इनको जितनी दफ़ा भी इलमी जवाब देने की कोशिश की है इन्होंने उसको फुल टास्क समझ के ना उस उसपे छक्के लगाए यानी लम्बा ग्राम इलमी जवाब देते थे ये आगे से जूते लगाते थे ये आगे से अपनी वही शातिराना चाल और बक्कार तो इससे ना ये बात उन उनमा कराम को भी समझ में थी और जो देखने वाले लोग थे उनको भी समझ में थी चार साल पहले से मैंने ये बात कही थी और मैं ये मैंने कोई इंकिशाफ नहीं किया हर बंदे को वो समझ में आने वाला था कि यार मिर्जा साहब का मसला इल्मी नहीं है इनके खिलाफ जब इनसे बड़ा कोई शातिर आ गया ना या इनसे बड़ा कोई मक्कार आ गया या अगर जिस तरह की ये रफ जुबान इस्तेमाल करते हैं अगर हम उस तरह करें कि अगर इनसे बड़ा कोई बदतमीज़ आ गया तो इनका काम खत्म है तो अब अमलन यही हुआ है इस वक्त क्या हुआ है यानी एक एंकर पर्सन है वैस रब्बानी साहब अब अब देखे ना उन्होंने बिल्कुल वही स्ट्रेटजी इस्तेमाल की है जो मिर्जा साहब ने इस्तेमाल की थी उन्होंने बिल्कुल आप ना जरा उनके थोड़े से लबो लहजे पर गौर करें उनके तरीके तो एंकर आया सी सवाल पूछे तौरे नही साहब जो है तो इवन के अगर उनके साथ मुफ्ती अनिफ कुरैशी साहब भी आए हैं उन्होंने मिर्जा साहब जो है ना उनको लाले पड़ गए भी क्या दिन थे जब आप जिन थे अब आप होशियार हैं मगर मनाजरे से क्यों फरार है और अगर अभी भी वो वीडियोस के नीचे कमेंट कर रहे हैं ना और मौलवियों को तो फलाना तुम कहना तो वो सिर्फ आप ये कह लीजिए कि अपनी खिफत मिटाने के लिए कर रहे हैं और बेशर्म होकर ये सारे के सारे काम कर रहे हैं अच्छा मैं ये कह रहा था कि कोई उन्होंने इल्मी काम नहीं किया लेकिन उन्होंने वो स्ट्रेटजी अपना ली है वो एक एंकर पर्सन था चूंकि मीडिया को भी समझने वाला था और उसके अंदर आप ये कह लीजिए उसके लिए वो पबंदियां नहीं थी जो उलमा को जिन पबंदियों में उलमाए कराम जकड़े होते हैं लिहाजा उन्होंने क्या किया उन्होंने मिर्जा साहब वाले ही काम किए जिस तरह मिर्जा साहब ने बनाया हुआ था कि फलाना तो शायद ही कोई नहीं उन्होंने उल्टा के मिर्जा साहब पे कर दिया जिस तरह मिर्जा साहब ये कहते थे ना बाबों का खुदा और है और ये इस तरह के उन्होंने ये कहा हुआ था कि कमरों की फिजा और है और मुनाजरे की फिजा और है इसी तरह ये मिर्जा साहब ने ये बात बड़ी मशहूर की जी द डैमेज हैज़ बिन डन उन्होंने ये कहा जी रिवर्स डैमेज हैज़ हैज़ डन और मिर्जा साहब डेमेज रन अच्छा इस तरह की चीजों के साथ जो है ना वो गए हैं जाके उन्होंने मिर्जा साहब की जो है ना वो यानी आप ये कह लें कि मिर्जा साहब ना ना करते ये एंकर उनके गले पड़ गया यानी मिर्जा साहब ये समझते थे यानी ये भी एक तरफा तमाशा है कि जब किसी आलमी दिन को कहता था ना कि भाई मैं आपसे बात करना चाहता हूँ तो मिर्जा साहब कहते थे जी आप फलां फ्लापे फला लिखवाए टम कहां से लिखवाएं लेकिन दो दो टके के एंकर पर्सन इनके पास आके जो मर्जी करके चले जाते थे यानी उनको अपनी मर्जी से ये जैसे मर्जी कर लेते थे तो खैर ये वाले जो एंकर साहब ना ये मिर्जा साहब को उल्टे पड़ गए अब इन्होंने मिर्जा साहब के गोया के ना ना करते मिर्जा साहब को इस तरह फंसा दिया है कि एक महीना पहले उन्होंने गोया के कंपेन चलाना शुरू कर दी 26 नवंबर को जो है ना वो होगा और ये कर देंगे और वो कर देंगे वो वैसा बानी साहब जो है ना मैं उनकी कोई तोहिन नहीं कर रहा या मेरे ख्याल में उन्हें भी इस बात का दवा नहीं है कि वो कोई शख्सियत है लेकिन उनका अंदाज वही था यानी लफ्जों के साथ जो खेलना है और एक अंदाज से उस तरह उन्होंने बातें की हैं और पूरा एक महीना उन्होंने खूब कंपेन चलाई है और इस तरह चलाई है कि भाई बाज़ मिर्जा साहब के जो फॉलवर्स हैं ना वो यहाँ तक आ गए थे वो ये समझते थे कि यार इसने उधर अकेडमी में जाना ही नहीं है और अजीबो गरीब किस्म की हयाबाख्ता और उन्होंने अपनी वीडियोस में भी ये बातें लगाई हुई हैं कि भाई अजीबो गरीब किस्म की एक बंदा तो इतना बदतमीज था यानी अब पता नहीं ये बात मुझे करनी चाहिए उसने कहा था कि भाई अगर भी कोई बंदा मिर्जा साहब के साथ जाके ये मुबासा और मुनाजरा करना शुरू कर दे या वैसर बानी वहाँ पे जाके मुबासा करे ना तो मैं फलां गंदा काम कर लूंगा तो खैर वो यानी आप देखें कि उन्होंने इनको किस तरह फंसाया है कि भागने के लिए कोई मौका नहीं था और फिर एक पूरी की पूरी कंपेन चला के वो जाके इनकी अकेडमी के सामने खड़े हो गए अब ये कोई आलम दीन होता ना अकेला कोई आलम दीन होता वो इतना ज्यादा वो नहीं कर सकता यानी है उनका एक अपना मिजाज है उनका एक अपना तरीका कार है ज़ाहिर है उन्होंने जाके वहाँ पे सीधा सीधा कुरानो हदीस से अगर उन्होंने कोई बात करनी थी या उन्होंने कोई शरी हुक्म बयान करना था इन्होंने आगे से जो है ना वो यानी वो वही बात है ना फुलटा साई और आगे से छक्के लगाए और उनके ऊपर उल्टा जो है ना आप देखें मिर्जा साहब उमूमन कहते हैं जी मेरे पीछे कोई नहीं है लेकिन है जब लोग वहाँ पे पहुँचते हैं ना तो वहाँ पे बकायदा पुलिस मौजूद होती है इधारों के लोग मौजूद होते हैं और इसलिए मौजूद नहीं होते कि भाई वो मिर्जा साहब के लिए और जाने वालों के लिए बराबर होते हैं बल्कि वो बाकायदा मिर्जा जेलमी साहब का ना दिफा कर रहे होते हैं अब आप देखें ना कि यानी वो एंकर पर्सन साहब वहाँ पे गए हैं और वो अलम दीन वहाँ पे गए हैं तो इधारों ने उनको मिर्जा साहब की जो अकेडमी है ना उनके उन्होंने अंदर नहीं जाने दिया और उन्होंने वही बात की है जो मिर्जा साहब चाहते थे यानी वो लोग ये कहते रहे हैं कि भाई आप मिर्जा साहब को कहें ऐसे कर ले वैसे कर ले उन्होंने कहा जी यानी ये पूरे का पूरा जो है ना वो मिर्जा साहब ने जो है ना वो अपना सिलसिला बनाया हुआ था तो खैर चूंकि मिर्जा साहब को उस तरह घेर लिया गया था जिस तरह के ये काम करते थे तो मेरे ख्याल में अब जरूर कहना चाहिए कि डैमेज हैज बिन डन और मिर्जा साहब हैज़ बिन रन एक तो बात ये है अच्छा मैं यहाँ पे ये बात भी करना चाहता हूँ बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जब भी मिर्जा साहब के ऊपर कोई बंदा वीडियो बनाता ना वो कहेंगे लो जी मिर्जा साहब का नाम लेके ना ये तो फेम लेने के चक्कर में आ गए यार ये आप पता नहीं आपको क्या मसला हो गया यानी आप एक तो मैदान में उतरते हैं और फिर अगर आपको कोई जवाब देता आप कहते हैं जी आप फेम लेने के लिए आ गए आप मुझे ये बताए ना कि मिर्जा साहब जो है ना वो माँ के पेड़ से पैदा होते ही उनके इतने फॉलोअर्स थे आखिर उन्होंने भी ऐसे ही किया है और बल्कि अगर हो सका तो हम वीडियोज के अंदर लगा देंगे मिर्जा साहब ने कोई शख्सियत छोड़ी नहीं है हालांकि कोई इनको मुंह नहीं लगाता यानी ये जो बड़े ग्रामीण और इनके अंदर एक हसरत है ये जो कहते हैं ना मुफ्ती तकी साहब से लिखवा के लाओ मुफ्ती लाओ हफ्ज सईद साहब से लिखवा के लाओ मीर साहब से लिखवासरत है कि वो मुझे कोई ना वट्टा पकड़ के मारे और मैं आगे से जो है ना वो अपना वही किरदार अदा करना शुरू कर दू जिस तरह के मैं दूसरों का नाम लेके अदा करना शुरू कर देता हूँ लेकिन ये है कि वो इन इन पे कोई तोज्जो नहीं लेकिन मैं मिर्जा साहब की मैंने एक Uh, सुनिए वीडियो उसके अंदर भला क्या कह रहे हैं हालांकि मैं मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने कभी इनका नाम ही नहीं लिया होगा अच्छा अपनी वीडियो के अंदर कहते मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने जो है ना वो इनडायरेक्ट मेरे ऊपर तनकीद किया है लिहाजा मैंने उनका नाम लेके तो उनपे वीडियो बना ली और भाई वो आपका आपका मुंह लगाना वो गुबारा नहीं करते तो आप क्यों आपने जो ना यानी इमाम कब है आज जानता नहीं आपने कोई इमाम कबाज छोड़ा नहीं है जिसका आपने थम नेल ना लगाया हो आपने जो मुफ्ती ममलका है आपने उनका यानी सऊदी अरब में जो मुफ्ती आजम उनकी आपने तस्वीरें लगाई हैं कोई अहले हदीस देवबंदी बरेलवी किसी मसल का कोई बंदा छोड़ा नहीं है आपने जिसका आपने थम नीलना लगाया हो जिसका आपने नाम लेके हालांकि उनमें से अक्सर ऐसे हैं कि जो आप आपको जानते भी नहीं है जो जिनका जिनको आपके बारे में सिरे से पता ही कोई नहीं है तो मिर्जा साहब की सारी की सारी अपनी बुनियाद जो है ना वो इन चीजों के ऊपर खड़ी हुई है लिहाजा ये कहना कि वो जी इससे फेम मिल रही उससे फेम मिल रही हम ये कहते हैं कि भाई जिन मसाइल को मिर्जा साहब ने छेड़ा है और जिन चीजों में मिर्जा साहब ने जो है ना वो आप ये कह लीजिए कि गुमराही फैलाई है उन्हीं मसाइल पे अब हम गुफ्तगु करते हैं मिर्जा साहब ने गुमराही फैला के फेम हासिल की है खुला भाई कराम ये चाहते हैं जी हम उसमें लोगों को सही बात बता के मिर्जा साहब जो है ना उन्होंने एक मनफी किरदार अदा किया है हम चाहते हैं जी मुस्बत किरदार अदा करें लेकिन आप लोग जो है ना उनको नहीं कहते कि भाई उन्होंने फेम हासिल किया है आप मुझे आप ना मिर्जा साहब की वीडियोस पे जाना शुरू हो जाए आप ना उनके चैनल को शुरू से खंगालना शुरू कर दें बिलखसूस जो उनके फॉलोअर्स हैं आप देखेंगे कि उनकी उन, व्यूज आना ही तब शुरू हुए जब उन्होंने धक्के से कभी किसी आलम दिन को घुसेट दिया कभी किसी आलम दिन को घुसेट दिया कभी किसी की तस्वीर लगा दी कभी किसी की तस्वीर लगा दी ये जो उलमाई किराम है ना ये तो इन्होंने बाद में जाके उनका रद्द करना शुरू किया लिहाजा ये वाला जो घटिया था ना, ना वो पुरानी बात के मिर्जा साहब का नाम लेके आप फेम हासिल कर रहे हैं और यार आपकी अगर आपके अख्तियार में है ना आप फेम ले लो जितनी आपको चाहिए ना आप सारी हमारी यानी मिर्जा साहब ये आपके अख्तियार में है ना आप ये फेम खेच लो हमसे यानी अब यानी मिर्जा साहब का नाम लेने पर किसी पे पाबंदी है मिर्जा साहब सारी दुनिया पे जो मर्जी करें उनके फॉलोअर सारी दुनिया के साथ जो मर्जी बदतमीजी करें लेकिन जो ही मिर्जा साहब का नाम लो लो जी ये फेम हासिल कर रहे हैं तो ठीक है भाई यार हम फेम ही हासिल कर रहे हैं लेकिन आप ना थोड़ा सा दिल पे पत्थर रख के ना आप ये बातें सुने और इनको बर्दाश्त करें और जिस तरह मतलब हमारे अंदर वो वाला छोरापन है नहीं वरना मैं आपको मिर्जा साहब की जुबान के अंदर कहूँ कि भाई अब आप थोड़ा सा जो ना वो बर्दाश्त करें और अब जरा मैं आपको थोड़ी सी फक्की देता हूँ तो लिहाजा ये जो बातें हैं ना इनको आप खत्म कर दें कि भाई फलाने का नाम लेके फेम हो रही है और धमकाने का नाम लेके फेम हो रही है एक मैदान था जो खाली था मिर्जा साहब वहां पे आए हैं उन्होंने लोगों को पीछे लगा लिया ज़ाहिर है अब उलमाए के चूंकि आहिस्ता आहिस्ता मीडिया पे आए हैं सोशल मीडिया पे आए हैं मा ने उनको चीजों को रिकवर करना शुरू किया है लोगों को हक बताना शुरू किए हैं जो जो समझदार लोग हैं देखें आए दिन इतने लोग हैं जो कह रहे होते हैं कि जी भी मैं मिर्जा साहब से बरात का इजहार करता हूँ ये करता हूँ वो करता हूँ तो आहिस्ता आहिस्ता ये चीजें हो जाएंगी तो यानी हर बंदे का एक मैदान होता है अब आप देखिए ना कि मिर्जा साहब अभी भी आप ये समझ लीजिए कि वो बड़े तुरम खान है और तीस मार खान है और उनके पास बड़े दलायल है तो अभी तक वो अपना कमरा छोड़ के क्यों नहीं आते उसकी वजह ये वो चाहते हैं कि भाई मैं जिस जगह पे हूँ ना जहाँ पे उल्मा नहीं है मैं वहीं पे चल सकता हूँ जो ही मैं उलमा के सामने बैठूंगा मेरी बस है तो आपने इस बात को समझिए का उस वक़्त मैदान मसाजिद मदारिस जलसे जुलूस कानफ्र और ये वाला था ठीक है तो मिर्जा साहब को पता था मेरी यहाँ पे दाल गलने वाली नहीं है उन्होंने खाली जगह पकड़ी और वहाँ पे अपना काम कर लिया उल्मा चूके इस जगह पे आप ये ना समझे कि मिर्जा साहब के दलाइल बड़े कवि थे और ये था वो था मैं ये समझता हूँ कि जहाँ पहले उल्मा मौजूद थे वहां मिर्जा साहब की दाल चूके नहीं गलनी थी मिर्जा साहब नहीं आए अब सोशल मीडिया पे भी उलमा आना शुरू हो गए आप देखेंगे कुछ सालों से जब से नाम ने उनका जवाब देना शुरू किया है और जब से उसी तरह कुछ लोग आए हैं जिन्होंने उसी तरह उनके प्राप्प गंडे का जवाब उसी तरह देना शुरू किया लोगों को समझ आना शुरू हो गई है और कुरानी करीम में भी इस बात को इसी तरह कहा गया वकुल जाक अल बा हक कहता है ना तो बादल मिट जाता है इसका मतलब यह कि हक के आने से पहले बादलिल मौजूद होता है तो सोशल मीडिया पे जब हक नहीं था तो बातिल ने तो फैलना ही फैलना था अब हक आना शुरू हो गया और मिर्जा साहब की जो है ना वो फटी जो है ना वो सिलसिले साफ होने शुरू हो गए और इसकी इससे ज्यादा मैं आपको वाजे मिसाल ये दे देता हूँ कि बाज लोग इस तरह होते हैं कि यानी इलमी सलाहियत हर बंदे के अंदर नहीं होती और हर बंदे को जो है ना वो इलमी गुफ्तगू समझ आती भी नहीं है मिर्जा साहब के फॉलोअर्स का यही मसला है इसकी मैं आपको कुरान से मिसाल देता हूँ हज़रत इब्राहिम वाक करीम के अंदर वो हज़रत इब्राहिम वसलाम का जो मकालमा हुआ था मशरक के साथ तो हज़रत इब्राहिम ने कहा कि अल्लाह ताला जो है वो जिंदा करता और मारता हूँ उसने कहा मैं भी जिंदा करता हूँ मारता हूँ हालाँकि वो ना जिंदा करता था ना वो मारता था लेकिन इबनतम को पता था कि ये अब इस जिस अनवामेंट के अंदर मैं मौजूद हूँ ना यहाँ पे ये सारे के सारे जाहिल बैठे हुए इनको ये बात इस तरह समझ नहीं आनी उन्होंने उनको मसाइल और तोहहीद समझाने की बजाय ना कि भाई नहीं जी तो ये है और शिरक ये है और इसमें यह मगालता है वो मुगालता उन्होंने फ़ौरन वो बात की जो सबको समझ आ जाती वो क्या थी उन्होंने कहा कि ठीक है अगर तुम अपनी बात पे सच्चे हो ना तो इन अबरती अल्लाह ती मशरक से सूरज निकालता है ना तुम्हारे अंदर अगर इतनी औकात है अगर तुम जिंदा मुर्दा कर लेते हो तो ज़रा सूरज को ना तुम मग़रब से निकाल के दिखाओ बबू ही तोल्ला दी कफर तो हम भी ये कहते हैं कि मिर्जा साहब जो है ना वो उनको इस गलत फहमी में नहीं रहना चाहिए कि भाई अगर उल्मा किराम उनका इल्मी जवाब देते हैं तो लोगों को समझ नहीं आती और वो आगे से मजीद जो है ना उस पर चीज़ें लेते हैं और लाफ्टर लेते हैं और मजीद मजाक उड़ाते हैं जो ही इनको वो वाले जवाब मिलना शुरू हो गए जो जवाब जो है ना जिस जिस तरह के इनके फॉलोअर्स हैं उस लेवल पे आके जो ही गुफ्तगू -गु करना शुरू कर दी गई तो आप देखेंगे ये सारे के सारे सिलसिले छटना शुरू हो जाएंगे जैसा कि 26 नवंबर को आज ये काम हुआ है मैं एक और बात करना चाहता हूं बहुत सारे लोग ये कहते हैं और मिर्जा साहब भी ना इस बात को अपने लिए ना एक बड़ा मुस्बत पॉइंट समझते हैं और कहते हैं देखो जी मैंने ये सारे के सारे फिर जो है ना ये तो एक दूसरे के पीछे नमाज नहीं पढ़ते थे ये नहीं करते थे वो नहीं करते तो इन सब को मैंने इकट्ठा कर दिया हुआ ये भी आपकी गलत है और आप ये समझ लीजिए कि ये भी चूंकि आपके फालवर जो है ना वो बिल्कुल उनका जहन जो है ना वो खाली होता है वो बिल्कुल जो है ना वो अंधे मुकलद की तरह होते हैं तो जो बात आप उनको कहते हैं उनको समझ आ जाती है वरना जिनको तारीख से पता है ना जो इन चीज़ों को समझते हैं उनको ये पता है कि भाई मसालिक और फिरकों के अंदर जो है ना वो मुख्तफ तरह के लोग थे तो जो मुतफिका मसाइल थे ना वो मिर्जा साहब की आमद तो ये दस पंद्रह साल पहले की है ना उससे पहले भी इलामा कराम ने देवबंदी बरेलवी ये सारे के सारे क्राम कई एक, एक मसाइल के अंदर इकट्ठे हुए यानी इससे पहले वो जो मिर्जा कादयानी था उसके बारे में सारे के सारेमा का इतफाक था तो मतलब मिर्जा साहब क्या यानी वो मिर्जा साहब की कर थी मिर्जा जेलमी साहब की वो इनके जो बड़े हैं ना वो यानी वो अपनी करामत जो है ना वो, वो, वो बाकायदा वो गिनते भी थे ये मेरी करामत है ऐसी बात नहीं है असल बात और इसका इल्मी और सही इसका पहलू ये है कि भाई देखें अहले सुन्नत में भी कुछ मसाइल ऐसे होते हैं जो मुत्तफिका होते हैं तो उनमें सारे का इत्तेफाक होता है और अगर उसमें कोई बंदा फिर भी है, उसकी जहनीयत इस तरह की है वो इतना गंदा फिरका परस्ती के अंदर है कि वो मुतफ़ मसाइल में के अंदर भी तो नहीं होता तो वो उसकी खामी है लेकिन कुछ मसायल ऐसे होते हैं जो मुख्तफ ही होते हैं जिसमें हर मकतबा ना उसका अपना अपना नुकता नजर होता है तो याद रखिए मिर्जा साहब की आमद से पहले मुतफिका मसाइल पे इतफाक ही था और मिर्जा साहब की आमद के बाद भी ये कहते हैं ना मैंने फिरकों को इकट्ठा कर दिया वो मसाइल जिनका आपस में इख्तलाफ है मतलब मैं अगर मिसाल पेश करें तो तोहद के मसायल हैं इसी तरह इतबाई सुन्नत के मसायल हैं इसी तरह मशाजरात सहाबा के मसायल हैं इसी तरह बुज़ुर्गों के हवाले सेम कराम के हवाले से ओलिया के हवाले से गुलू और इस तरह की चीज़ों के हवाले से आज भी जो हमारा इख्लाफ है वो जो हमारे देवबंदी अहबाब हैं जो हमारे बरेलवी हजरात हैं हमारा उनसे इख्तलाफ वैसे ही मौजूद है तो ये बिल्कुल गलत बात है यानी देखें ना ये इतना इंसान को मक्ार और शातिर अगर कोई इंसान है तो कम से कम उसको यह समझना चाहिए कि यार ये मेरा कोई इल्मी बात नहीं है यह मैं बल्कि लोगों की आंखों में जो है वो धूल झोंक रहा हूँ और उनको ये बता रहा हूँ कि ये मेरी वजह से हुआ भाई ये आपकी वजह से नहीं वही एक है। आप ये कह लीजिए कि अहल सुन्नत का पहले से एक है कि वो मुतफिका मसायल पे एक होते हैं और आपकी गुमराही पे सबका का इत्फाक़ लिहाजा वो एक है आपके गुमराह होने पे लेकिन जो तफसली मसायल हैं उनके अंदर हमारा जो है वो अख्तराब है और यहाँ पे भी ये मैं मसला बयान करना चाहता हूँ बिलखसूस हमारे कुछ अब आप भी ये कह रहे हैं कि वो जी मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब जी ना उनमें ये मसला वो मसला तो ऐसी बात बिल्कुल सही बात है देखिए मैंने ये कहा है कि इस वक्त अगर आपको ये लगता है कि भाई कोई अहल हदीस या कोई भी अगर मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब जो बरेलवी मकतबे फ़िक्र के आलम दीन है अगर उनकी तइद कर रहा है ना तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो जो तोहीद के मसाइल में हमारा इख्तिलाफ है शरक के मसाइल में अख्तिलाफ है वो इतबाई सुनत के मसाइल में अख्तलाफ बिल्कुल नहीं है मैं तो कह रहा हूँ कि ये वाली जो कंपेयर है ये सिरे से इसमें इलमी बात कोई है ही नहीं तो ये ना कोई बंदा समझे कि भाई हम मिर्जा जेलमी की अगर हम मुखालफत कर रहे हैं या हम ये कह रहे हैं कि ठीक है उसके साथ ये बिल्कुल सही हो रहा है और उसकी इसी तरह ही तजलील होनी चाहिए और इसकी इसी तरह ही होना चाहिए तो कोई बंदा ये समझे कि भाई अब हम अल, अल्लाह माफ़ करे जी तो ही हमारी तो हीद के अंदर कोई मसला आ गया या कुरान करीब ने तोद के जो चीज़ को जिस तरह बयान किया है या महदसिन ने तो को जिस तरह बयान किया या सलफ़ सालिन का तो के बारे में इतबा सुन्नत के बारे में मुशाजरत सहबा के बारे में सलफ सालिन् की ताजीम और उनके अंदर अदम गुलूब के बारे में जो उनका मौक़ है तो हमें को इनसे इतफाक हो गया आज यानी कोई भी हमारे जो देवबंदी अहबाब हैं या बरेलवी अबाब है मैं अगर उनके साथ बैठता हूँ तो जिस तरह उनके जो मुतफिका मसाइल में मैं उनके साथ हूँ तो जो मेरा अख्तिलाफी चीज़ है मैं उनके साथ अलहमदिल्ला दलाल के साथ अपनी बात को हम रखते भी हैं और आइंदा रखे भी लिहाजा ये जो प्रापेगंड है ना ये बिल्कुल ख़त्म होना चाहिए ना जेलमी साहब के फॉलोअर्स को इस तरह की घटिया हरकत करनी चाहिए और ना ही यानी ये जो हमारे फिरकों के बाद धा लोग होते हैं ना वो भी अजीब वरीब किस्म की ना मुसीबत शुरू कर देते हैं लोजी यार मिर्जा जेलमी के खिलाफ जो है ना वो फलाने के आप हक में और यार उनके हक में का क्या मतलब हुआ यानी अगर कोई एक एक गुमराह बंदा है हम किसी को कहते हैं जी दो लोग हैं आपस में और उसने एक गुमराह को गुमराह कहा है तो उसका मतलब यह है कि हमने दूसरे को जो है ना वो बिल्कुल सही समझ रही है तो ये चीज़ें जो है इनको इस तफसील के साथ समझना चाहिए वरना अजीब वरीब किस्म का जो है ना वो असला पैदा हो जाता है अच्छा इसमें ना मैं एक और बात अर्ज करना चाहता हूँ कि मिर्ज़ा जेलमी साहब जो है ना उनको अल्लाह ने ये पावर ऑफ स्पीच और तलाकत लिसानी और ये चीज़ें अगर अल्लाह ने उनको दी हुई थी ना तो ये अल्लाह की एक नेमत थी और वो चाहते ना तो अल्लाह ताला उनसे ना बड़ा अच्छा काम ले सकता था वो वाक़न उम्मत को मुतहद करने में अपना किरदार अदा कर सकते थे वो वाक़ता लोगों को कुरान और सुन्नत की तरफ लाने में किरदार अदा कर सकते थे और वो ये चाहते यानी और कई एक लोग हैं कि जो जिनके अंदर वो फ़िरका बंदी वाले मसाइल नहीं हैं वो तफर्कबाजियाँ नहीं हैं उनको जहाँ पे हक़ नज़र आता है कुरानी असूल के मुताबिक जो है न वो यानी व तावन व वकवा वाला ताउन अक्रबा या बिलकदा अविलविदी यानी इन कुरानी असूलों को सामने रखते हुए ना वो उम्मत में बड़ा अच्छा काम कर सकते थे एक मुस्बत काम कर सकते थे और सब उलमा के नाम से इस्ता करते हुए यानी अभी भी मिर्जा जेल साहब ने किया वही है जो उल्ए की किताबों में मौजूद वर वरना खुद तो इनको कुछ आता नहीं है लेकिन इन्होंने ना एक मतकबराना अंदाज और इन्होंने ना एक घटिया पहलू जो है ना एक घटिया अंदाज से चीज़ों को कैश कराने की कोशिश की है तो मतलब मैं ये कह रहा था कि अगर इन चीज़ों को ये मुसबत अंदाज से पेश करते ना अदब एहतराम भी चीज़ें साथ होती है सब कराम का मुहदसिन का और बिलखसूस उन मसाइल को ये ना छेड़ते कि जिन मसाइल को समझने की इन, इनके अंदर सलाहियत नहीं है यानी अल्लाह ताला चाहता तो इनका जो है ना वो रहती दुनिया तक अल्लाह तन का नाम बाकी रख सकता था कि माशा देखें एक बंदा ऐसा था कि जो बाकायदा आलम दिन भी नहीं था लेकिन उसने से खोशा चीनी करके और उनसे चीज़ें समझ के तो उनकी मुस्बत बातों को लेके और उनकी मनफी बातों जो को ना वो छोड़ के तो उन्होंने एक बड़ा अच्छा किरदार किया लेकिन मिर्ज़ा जेलमी साहब जो है ना उन्होंने ये काम करने की बजाय ना उन्होंने अपने आप को ना एक मुजद्द के तौर पर जो है ना वो करवाने की कोशिश की कि मैंने तो सारे फ़िरकों की दुकानें बंद कर दी हैं और मैं तो इबिन तहमिया पे जो है ना वो ये करवा दूंगा मैं फलाने बाबे का ये कर दूंगा टमकाने बे का ये कर दूँगा तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है ना ये तो फिर चंद दिन का जो है ना वो आप समझेंगे पानी का बुलबुला है ये बुलबुला जो है ना वो कुछ देर जो है ना वो रहा है बाकी हो सकता है मजीद चंद दिन चल जाए लेकिन ये बिल्कुल चीज़ें ख़त्म होने वाली हैं उसकी वजह पता है क्या उसकी वजह ये है कि इन्होंने कुछ हालात थे जो इनके मुआफिक हो गए कुछ सोशल मीडिया के हवाले से कुछ टेक्नोलॉजी के हवाले से चीज़ों में तब्दीली आई मिर्जा साहब ने उसको एक मनफी अंदाज से इस्तेमाल किया है जो जूहीए के राम जो है ना वो इन सब चीज़ों के ऊपर आके हावी हो जाएंगे सारे के सारे लोगों को चीज़ें समझ में आ जाएंगी एप्स ऐसी बन जाएंगी मसलन आप देखें मैं अगर ऐसी ऐप बना देता हूँ मिर्जा जेलमी साहब के बारे में यानी अभी तो लोगों का अफजा यानी हो गया ना वो चीज़ों को उनको समझ नहीं आती मतलब मैं अगर ऐप ही ऐसी बना देता हूँ कि उस ऐप के अंदर इनकी सारी की सारी चीज़ें मैं एक जगह पे जमा कर देता हूँ और एक बटन के क्लिक के ऊपर इनकी सारी की सारी हमाकतें सामने आ जाती तो इनके पीछे क्या रह जाएंगे तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताली अब भी इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली जेलमी साहब को अल्लाह ताली हिदायत अता फरमाए और अगर हमारे किसी जुमलों से उनके अंदर कोई चिड़ पैदा होती है तो अल्लाह ताला हमें भी माफ़ फरमाए और ये चीज़ें उनके लिए रुकावट ना बनाएँ हिदायत को कबूल करने के अंदर रुकावट ना बनाएँ और बिलखसूस जो उनके फॉलोअर्स हैं वो तो देखे ना उन, उनको तो मिर्ज़ा साहब ने चकमा ही ये दिया हुआ है कि भाई मैं तुम्हें हाथ की तरफ़ लेके जाना चाह रहा हूँ तो अल्लाह से दुआ है कि ये जितने उतार चढ़ा हुआ है कि जितना मिर्ज़ा साहब के साथ जो है ना वो चीज़ें हुई हैं बिलखसूस उनके फॉलोअर्स के लिए जो है ना वो ये हदायत का ज़रिया बन जाए आमीन आख़िर दावाना अलहमदुल्लि रबी आल